رسول الكريم أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ومن الناس من يعجبك قوله في الحياة الدنيا ويشهد الله على ما في قلبه وهو ألد الخصام وإذا تولى سعى في الأرض ليفسد فيها ويهلك الحرث والنسل والله لا يحب الفساد وإذا قيل له اتق الله أخذته العزة بالإثم فحسبه جهنم ولبئس المهاد ومن الناس من يشري نفسه ابتغاء مرضات الله والله رؤوف بالعباد صدق الله العظيم وبلغنا رسوله النبي الكريم السلام والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وصحبك يا سيدي يا حبيب الله عزت و احترام کے لائق نمازی بھائی و دوستوں بزرگوں اللہ رب العزت کا لاتعداد مرتبہ شکر کے جس کی توفیق سے درس قرآن کی بابرکت گھڑیوں میں ہم سب حاضر ہیں دعائیں کہ خالق کائنات یہ برکت والی گھڑیاں ہم سب کے لیے نجات اور بخشش کا ذریعہ فرمائے. کل کا درس کچھ نمازیوں نے حکم کیا کہ اس کو تھوڑا شارٹ انداز میں ریوائز کر دینا. وہ کل کے درس کی سمری عرض کرنے کے بعد آج کے درس کی طرف آؤں گا. کل کے درس میں ایک اہم ٹاپک یہ تھا کہ اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں ارشاد فرمایا کہ اپنے آپ کو ہلاکت میں نہ ڈالو. ہمارے یہاں چونکہ تعلیمی فقدان ہے اور تعلیمی فقدان کی وجہ سے دینی طبقے میں خاص طور پر اور عوامی سطح میں تو ہے ہی بہت ساری ایسی من گھڑت باتیں ہوتی ہیں, ایسے من گھڑت خیالات ہوتے ہیں کہ جن کی پیروی کرتے ہوئے ہم اللہ اور اس کے رسول کے قانون کو قرآن اور حدیث کے فرمان کو یکسر پس پشت ڈال کر اپنی مرضی کو اور اپنی خواہش اور چوائس کو آگے رکھتے ہوئے بعض اوقات ثواب کی بجائے گناہ کا کام کر بیٹھتے ہیں. اسی وجہ سے اللہ تعالیٰ نے تعالی کی ارشاد فرمائی کہ اپنے آپ کو ہلاکت کے کاموں میں نہ ڈالو, اور اس کی میں نے ڈیٹیل کے ساتھ کل یہ بات بیان کی تھی کہ مفسرین کرام نے تقریباً پانچ قول جو ہے وہ بیان فرمائے ہیں کہ سارا مال خرچ کر کے خود بھیک مانگنے پہ مجبور ہو جانا یہ بھی ہلاکت ڈالنا ہے. اسی طرح کوئی انسان جذبات میں آ کر خودکشی کا ارتکاب کرتا ہے تو یہ بھی حرام ہے اور اپنے آپ کو ہلاکت میں ڈالنے والا کام ہے. اسی طرح نیکی کر کے احسان جتلانا یہ بھی ہلاکت میں ڈالنے والا کام ہے. اور اسی طرح جسم اللہ کی امانت ہے, اس میں کسی قسم کی تبدیلی کرنا یہ بھی جو ہے ہلاکت میں ڈالنے والا کام ہے. اور کوئی بھی گناہگار شخص اپنے لیے اپنے طور پر توبہ کا دروازہ بند کر لے اور گناہوں کی وجہ سے وہ کہے کہ میری توبہ قبول نہیں ہوگی اور وہ توبہ نہ کرے تو یہ بھی اپنے آپ کو ہلاکت میں ڈالنے والا کام ہے. دین اسلام کا جو مزاج ہے وہ یہ ہے کہ دین شوق پورا کرنے کا نام نہیں ہے. یہ مسئلہ ذہن میں رکھنا, دین شوق پورا کرنے کا نام نہیں ہے. دین اس چیز کا نام ہے کہ ہم اللہ اور اس کے رسول کے حکم کو کتنا فالو کرتے ہیں, اللہ اور اس کے رسول کے حکم کی کس حد تک تابے داری اور فرما برداری کرتے ہیں. اگر اپنے شوق پر اپنے ذوق پر ہم کوئی عمل کرتے ہیں تو پھر ہم اس نیکی کے ثواب سے محروم ہو جاتے ہیں. میں نے شاید ایک دن درس قرآن میں ہی یہ بات عرض کی تھی کہ جس طرح ہمارے یہاں
एक कल्चर है, ट्रेंड है कि हम में से जब कोई बंदा अल्लाह की राह में खर्च करता है तो वो खर्च करने में अपनी ख्वाहिश को आगे रखता है, जबकि अल्लाह की राह में खर्च करने में असूल ये है कि आप जरूरतमंद की जरूरत को देख के खर्च करें। मसलन आप किसी गरीब की मदद करना चाहते हैं, आपकी ख्वाहिश है कि मैं 1000 रुपए के राशन का एक पैकेज बनाऊं और वो उसको दे दूं, लेकिन उसके घर में राशन ऑलरेडी मौजूद है लेकिन दवाई के पैसे मौजूद नहीं है। अगर आपने राशन पे राशन दे दिया तो नेकी तो हो गई लेकिन उसकी जरूरत पूरी ना हुई। इसी तरह एक ऐसा जरूरतमंद है कि उसके पास जो है मकान का किराया देने के लिए पैसे नहीं है, मेडिसिन लेने के लिए पैसे नहीं है, कोई और उसकी घरेलू जरूरत है वो पूरा करने के लिए उसके पास जो है पैसे नहीं है, और आप अपनी ख्वाहिश पूरी कर रहे हैं कि मैं उसको जो है राशन का पैकेट दे दूं, वो नेकी तो की लेकिन जरूरतमंद की जरूरत के खिलाफ आपने नेकी की। इसलिए इस्लाम ये तालीम देता है कि शौक नहीं बल्कि उस रास्ते से चलो जिस रास्ते से अल्लाह उसका रसूल हुक्म देता है। और इसकी मिसाल मुस्लिम शरीफ की वो हदीस मुबारक है कि जब हजूर के पास एक शख्स आया और उसने इजाजत मांगी कि या रसूल अल्लाह मैं जिहाद पे जाना चाहता हूँ, मुझे जिहाद करने का बहुत शौक है। आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूछा कि क्या तेरे वालिदैन हैं? उसने अर्ज किया जी हाँ या रसूल अल्लाह मेरे वालिदैन हैं। आका ने फरमाया वो तेरे जिहाद पे जाने में खुश है? अर्ज करते या रसूल अल्लाह उनको तो रोता छोड़ आया हूं, उनको रोता छोड़ आया हूं, वो रो रहे थे और मैं अपने शौक और जौक की बिना पे आपसे इजाजत लेने के लिए आया। तो हजूर सल्लम ने उससे कोई दूसरी बात नहीं की। हदीस के अल्फाज है हजूर ने फरमाया फट से जिन कदमों पे आया है ना इन्हीं कदमों पे जल्दी जल्दी वापस लौट जाओ। फर्जे का ये मतलब यानी फौरन वापस चले जाओ। हजूर सल्लम ने फरमाया एक रिग हुमा कमा अबकैता हुमा लका फी हाज़ा जिहाद। हजूर ने फरमाया जैसे उनको रोता छोड़ के आया है अब सारी जिंदगी उनको हंसाता रहे अल्लाह इसमें तुझे जिहाद का सवाब अता फरमाएगा। अब यहां पर देखें कि हजूर ने हुक्मन ये बात जो है फरमा दी कि तेरा शौक अपनी जगह पे बजा लेकिन इस वक्त शौक पूरा करने की जरूरत नहीं बल्कि तेरे वालिदैन को तेरी जरूरत है, तो जा उनकी रजा हासिल कर अल्लाह तुझे इसमें सवाब अता फरमाएगा। तो ये कल के दर्स का खुलासा था जो मैंने आपको रिपीट कर दिया। आज के दर्स में आयत नंबर 204 अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया वमिन अन्नास मन युजिबुका कौलुहु फिल हयातिद दुनिया। ऐ महबूब आपके पास कुछ ऐसे लोग आएंगे मन युजिबुका कौलुहु जिनकी बात तुम्हें हैरान कर देगी ताज्जुब में डाल देगी फिल हयातिद दुनिया दुनिया की जिंदगी में वयुशिदुल्लाह अला मा फी कल्बिही और वो शख्स अपने दिल में अल्लाह को गवाह बना के बात करेगा वह अलतुल खिसाम हालांकि वो सबसे बड़ा झगड़ालू शख्स है। ये एक मुनाफिक था इसका नाम था अखनस बिन शरीक। ये हजूर सल्लम के पास आया और आके कहा कि अए अल्लाह के नबी मैं मुसलमान होना चाहता हूं और उसने ये मुसलमान होने का जो इजहार किया ये सिर्फ ज़बानी कलामी किया। आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसको दर इस्लाम में कबूल किया लेकिन वो जो ही कलमा पढ़ के बाहर निकला उसने मुसलमानों पे हमला कर दिया। तो उसकी मुज़म्मत में अल्लाह ताला ने ये आयत नाज़िल फरमाई कि वो इस अंदाज में बात कर रहा था कि उसकी बात ताज्जुब में डाल रही थी कि ये बंदा इस्लाम में दाखिल हो जाएगा, ये बंदा कलमा पढ़ लेगा और आपने उसको दर इस्लाम में दाखिल कर दिया और जो ही वो फारिग हुआ उसने बाहर जाकर मुसलमानों पे हमला कर दिया। तो अलतुल खिसाम कहते हैं झगड़ालू शख्स को। इस्लाम किसी भी झगड़े की हिमायत नहीं करता।
नजरियात मुख्तलिफ हो सकते हैं, मिजाज मुख्तलिफ हो सकते हैं, पसंद नापसंद मुख्तलिफ हो सकती है, लेकिन इस्लाम झगड़े को पसंद नहीं करता। इस्लाम सलामती वाला दीन है। ईमान से हम मोमिन होते हैं, अमन वाले। इस्लाम की तो बुनियादी सलामती और अमन पर है, और झगड़ा ये अमन का मतजाद है। इस्लाम जो है झगड़े को किसी भी सतह पर पसंद नहीं करता। अलतुल हिसाब, बल्कि हजरत अबू दर्दा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से हदीस रिवायत है, आप फरमाते हैं हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो शख्स ज्यादा बातें करेगा वो ज्यादा झूठ बोलेगा, जो शख्स ज्यादा कसमें खाएगा वो ज्यादा गुनाह करेगा, और जो ज्यादा झगड़ा करेगा वो दीन से महरूम हो जाएगा। यानी उसका दीन जाता रहेगा, दीन की बरकत से महरूम हो जाएगा, दीन के नूर से महरूम हो जाएगा। इसलिए दुनिया में रहते हुए झगड़े, गुस्सा, नफरत ये इंसानी फितरत और मिजाज का हिस्सा है, लेकिन उन पे कायम रहना। और हर वक्त आपने देखा होगा पास बंदों की आदत होती है, अरबी में उनको कहते हैं, अरबी शायर अपनी जुबान में ऐसे लोगों के लिए ताअब्बत अशर का लफ्ज इस्तेमाल कर, हर वक्त झगड़ा अपनी बगल में लेके फिरते हैं, ठीक है। और फिर ऐसे लोगों से माशरा जो है इस तरह तंग होता है कि वो बात तक नहीं करना चाहता, कि यार इससे जब भी कोई बात करो ये उस बात का बितंगड़ बना देता है, बात का उल्टा मतलब ले लेता है। तो ये झगड़े फिर अमन को खराब करते हैं। और हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुम्हारे जालिम होने के लिए और गुनाहगार होने के लिए इतना काफी है कि तुम हर वक्त झगड़े झगड़ा करते रहते हो। यानी हर वक्त का झगड़ा लड़ाई ये जो है इंसान को जालिम और गुनाहगार के दर्जे तक ले जाती है। और फिर इन लोगों को कि जो झगड़ालू किस्म के होते हैं, इनको समझाना और सीधे रास्ते पे लाना ये कोई मामूली काम नहीं होता। झगड़ा करना, जिद करना इनकी फितरत में होता है। अल्लाह ने फरमाया, वो जो आपसे इस्लाम का इकरार करता है आपके सामने और वो झगड़ा करने वाला है, इज़ा तवल्ला साफ़िनर, जब आपसे वापस जाता है, पकड़ के जाता है, तो जमीन में फसाद फैलाता है, योने का लक्ष्य और नस्ला मुसलमानों की खेतियां और नस्ल को बर्बाद करता है। वल्लाहुल्लाह बिल्कुल फसाद, अल्लाह जो है फसाद और फितने को पसंद नहीं करता। वाइजा कीला अल्ताकिल्ला आखजत इज्जा के बिस्म, और जब उसको कहा जाए कि अल्लाह से डर जाओ, अल्लाह फरमाते हैं उसकी आदत यह है, आखजत हुल इज्जत बिल इस्म, वो उसी गुनाह के साथ चिमटा रहता है। ये जाहिल बनने की अलामत होती है। अरबों की जरूर मिसल है कि अल जाहिल यरका अन नफ्सिही वल आकिल यनसा अन गैरिही, कि जाहिल बंदा अपने आप पे राजी होता है, बस वो कहते हैं जो मैंने कह दिया, जो मैंने कर दिया, बस ये ठीक है। और अक्लमंद बंदा हमेशा दूसरों से नसीहत हासिल करता है, ये अक्लमंद बनने की अलामत होती है। यार वो उसने अच्छी बात की, वो अच्छा कर रहे, मैं भी ऐसा करूं। तो इसलिए और फिर इसी तरह अरब लोग कहते हैं कि जो जाहिल बंदा होता है वो मुर्दे की तरह होता है, जिस तरह मुर्दा अकड़ा हुआ होता है, तो वो भी अपनी बात पे ऐसे अकड़पन इख्तियार करता है। और जिंदा बंदा जो होता है वो चलता फिरता है, दाएं बाएं होता है, तो उसकी ये अलामत होती है अकलमंद बंदे की कि वो बात को हर पहलू से देखकर उसमें से अच्छाई का रास्ता निकालता है। और यही मोमिन का मिजाज होना चाहिए। और आज बदकिस्मती से हमारे यहाँ झगड़े और फितने फसाद, वो छोटे हों या बड़े हों, घर की हद तक हों या माशरे की सतह तक हों, उसमें ये जहालत का किरदार होता है। तो इसलिए कभी भी जो है किसी मामले में जहालत पे मजीद ना हो, जहालत में जम जाना, पकड़ जाना, ये जिदों की अलामत नहीं है, ये मुर्दों की अलामत है। और फरमाया इसका अब गुनाह क्या है, अस्मो जहन्नम, अल्लाह फरमाता है ऐसे बंदे का ठिकाना जहन्नम, वला बेसल मियाद, और ये कितना बुरा ठिकाना है, कितना बुरा ठिकाना।
हमारे यहां तो सूरत हाल जो है इससे भी आगे है कि हम में से अक्सर वो भी लोग होते हैं कि उनको इस बात का भी अंदाजा नहीं होता कि हम जहालत का शिकार हो रहे हैं या अचल का शिकार हो रहे हैं। वो एक इंग्लिश के सकालर ने कहा था, वो कहता है कि नॉट इग्नोरेंस ऑफ इग्नोरेंस इज द डेथ ऑफ नॉलेज, बट द इग्नोरेंस ऑफ द इग्नोरेंस इज द डेथ ऑफ नॉलेज। वो कहता है कि जहालत का होना ये इल्म की मौत नहीं, इल्म की मौत ये है कि किसी को जहालत का भी पता ना हो कि ये जहालत है या क्या है, ये इल्म की मौत। और ये मौत कब आती है इल्म की, कि जब हर बंदा अपने आप को सब कुछ समझ के अपने आप पे राजी रहे कि जो मैंने कह दिया, जो मैंने सोच लिया, जो मैंने कर लिया, तो ये चीजें जो है इंसानी अमन को, माशर्ती अमन को नुकसान पहुंचाती है। इसी तरह फिर मतबादिल अल्लाह ताला ने उनकी सिफत बयान फरमाई कि जो अपना सब कुछ लुटा के अल्लाह की रजा हासिल करते हैं। फरमाया वमिनन्नास मन यश्री नफ्सहु इब्तिगा मरज़ातिल्लाह, एक वो है कि जो जबानी इकरार करता है और बाहर जाता है तो इस्लाम और मुसलमानों के खिलाफ काम करता है। अब दूसरा वो है कि जो अल्लाह की रजा के लिए जुबान तो दूर की बात, फरमाया अपने आप को भी अल्लाह की रजा के लिए कुर्बान कर देता है, अल्लाह की रजा के लिए कुर्बान कर देता है। ये आयत मुख्तलिफ अकवाल मुफस्सिरीन ने बयान फरमाई, लेकिन ज्यादा मुफस्सिरीन ने हजरत सोहेब रूमी के बारे में कहा कि ये आयत उनके बारे में नाजिल हुई कि जब आप मक्का छोड़ के मदीने जा रहे थे ना, तो मुशरिकीन ने मक्का ने आपका सारा सामान जो है वो ब्लॉक कर दिया, रोक लिया और कहा कि तुमने कलमा पढ़ लिया और तुम जो है अपने नबी के पास जा रहे हो, हम तुम्हें मार देंगे। ना उन्होंने कोई दिरहम दिए, ना दिनार दिए, मकान जमीन जायदाद माल मवेशी सब कुछ उन्होंने जो है अपने कब्जे में कर लिया। हजरत सुहेब रूमी रहमतुल्लाह ने कहा कि अगर ये माल मैं तुम्हें दे दूं तो क्या फिर मुझे रसूल की बारगाह में जाने दोगे? वो कहने लगे हाँ अगर जाना है तो इसमें से तुम्हें एक दिरहम भी नहीं मिलेगा, ये सब कुछ यहीं छोड़ के जाना पड़ेगा। हजरत सुहेब रूमी फरमाने लगे मुझे माल से कोई गरज नहीं, ये माल तुम रख लो, मुझे इस बात से गर्व है कि मुझ पर मेरे खुदा का नबी मोहम्मद बात तुम ले लो और मुझे हिजरत के लिए जाने दो। आपने सब कुछ मक्का छोड़ दिया और आप हजूर की बारगाह में चले गए। जब आका ने देखा ना कि मेरा सुहेब सारा कुछ छोड़ के कलमे की याद रखते हुए मेरे पास आ गया, तो हजूर ने खड़े होकर इस्तकबाल भी फरमाया और आका ने फरमाया सुहेब जो तिजारत तूने की है अल्लाह ने तुझे दुनिया में भी इसका नफर दे दिया और आखिरत में भी इसका। ये सहाबा इकराम ने ये तिजारत की, ये कलमा पढ़ा और उस कलमे की ऐसी लाज निभाई कि फिर आज सदियां गुजरने के बाद भी उनके नाम और कारनामे जिंदा है। इसलिए इस्लाम के साथ हमने तो कुछ भी कोई खिदमत नहीं किया, हमने तो इस्लाम जो है ऐसे मिला है कि प्लेट में रख के दिया गया, लेकिन हम उन कुर्बानियों को इग्नोर कर देते हैं कि जो हम तक कलमा पढ़ते हुए जिनसे आपा ने और याद ने अहले इस्लाम ने बुजुर्गों ने जो कुर्बानियां दी हैं उन्होंने जो है अपने आप को तख्तों तक जो है अपने आप को लटका दिए इस कलमे को बचाने के लिए, अपने माल मवेशी कुर्बान कर दिए, घर बार कुर्बान कर दिए। तो उनकी अजमत में अल्लाह ताला ने फरमाया कि लोगों में से कुछ वो है जो अपनी जान तक को अल्लाह की रजा के लिए कुर्बान कर देते हैं। वल्लाहु गफूर बिल्लिबाद, अल्लाह ताला अपने बंदों के साथ बड़ी मेहरबानी करने वाला है। ये अल्लाह का नाम लेकर कलमा पढ़कर ये जब अल्लाह की रजा के लिए कोई इकदाम करते हैं तो अल्लाह ताला इनके साथ हर मामले में नरमी फरमाता है। अल्लाह के हुजूर इल्तिजा है कि अल्लाह ताला हमें भी बहसियत मोमिन दीन ईमान और इस्लाम के साथ है वो किरदार वो मिजाज रखने की तौफीक अता फरमाए जो सहाबा किराम ने रखा और जिस तरीके से अल्लाह ने उनको रज़ाक और कामयाबी का नूर अता फरमाया।
अल्लाह हमें भी वो कामयाबी और वो अता फरमाए। वाकई गालना अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। कोई सवाल किसी साथी ने? एक आदत तशरी हां ये जरा देखो आलम की जी जी। वो कहते उमर बिन साद साद इब्ने बकास का बेटा था, जितने भी ये यजीदी थे ना तो फिर साबिक राम की औलाद में ही से थे, क्या ऐसे ही होंगे? हाँ बिल्कुल, ये बात तारीखी एतबार से तो ऐसे है कि उस वक्त सहाबा किराम की कसीर तादाद जो है वहाँ पर मौजूद थी, मदीना में भी, कूफा में भी, बाकी जो रियासतें थी उस वक्त वो सहाबा की ही औलादें थी और बड़े करीब के वो लोग थे, उनकी नस्लें औलादें जो है वो मौजूद थी। लेकिन उसमें यह था कि किसी सहाबी के बारे में या उसकी औलाद के बारे में हम ये कंसेप्ट नहीं रख सकते, ये नजरिया नहीं रख सकते कि माशाल्लाह सहाबा किराम ने या उनकी औलाद ने यजीद के गलत काम को ठीक कह दिया और इमाम हुसैन के सही काम को गलत कह दिया, ऐसा नहीं था। बल्कि यजीद ने तख्त पे बैठने से लेकर वाकई करबला बपा करने तक हर मामले में जो है उनको अंधेरे में रखा, उनको अंधेरे में रखा, यानी उन्होंने खबर ये रिलीज की थी कि भई एक बागियों का गिरोह है और वो यजीद के साथ लड़ने आ रहा है और हम उनके खिलाफ जो है ये जंग कर रहे हैं। उन्होंने आले रसूल के काफिले का नाम बागियों का गिरोह कहा था। तो फिर जब सहाबे किराम को पता चलता गया कि भई इन्होंने तो आले रसूल के खानदान को कुचल के रख दिया है, तो फिर यजीद के खिलाफ सहाबे किराम मैदान में आए, उन्होंने जो है यजीदियों को पकड़ पकड़ के जो है बासरे जहन्नम किया, यजीद के खिलाफ तहरीक चली, उसका इख्तदार खत्म हुआ, अल्लाह ताला की तरफ से उन पे नाराजगी हुई और फिर जाके पता चला, क्योंकि वो आज के एतबार से कोई इतना जदीद और फास्ट दौर तो था नहीं, ना कोई साइंसी सिस्टम था, ना कोई टेक्नोलॉजी थी और खबरों के पहुंचते पहुंचते कितने कितने दिन लग जाते थे। उसने तो सारा मामला हत्ता के यजीद ने अपने आप को अपने बाप से भी छुपा के रखा हुआ, हजरत अमीर मुआविया वाले हैं, लेकिन उनको भी यजीद के इस किरदार का इल्म नहीं था कि मेरा बेटा वह क्या गुलशन उड़ाता रहता है। इसने जंगलों में जाके, वह मैदानों में जाके ये अपना जो है उस वक्त के जो बदमाश और गुंडे टाइप और इस तरह के मतलब है लिफंगे टाइप नौजवान थे, उनके साथ इसने जो है एक ग्रुप बनाया हुआ था और कहीं पे शराब की महफिल चल रही है, कहीं पे और गुनाह की महफिल चल रही है और इस तरह इसने अपने किरदार को जो है छुपा के रखा था। तो ये कहना कि भाई माशाल्लाह सहाबा किराम ने जान बूझ के ऐसा किया, ऐसा नहीं है, बल्कि वो टोटल खबरें जो है ऐसी रिलीज हो रही थी कि भाई किसी के लिए वो फौरन पता करना भी मुश्किल था कि क्या सच और क्या झूठ है। ये तो बाद में जब इल्म हुआ कि ये तो आले रसूल का काफिला होता है, किसी सहाबी ने यजीद के हक में कोई फैसला नहीं दिया, उसके हक में कोई भी लिखा होगा, सब आले रसूल के हक में कर रहे हैं। اللهم ربنا تقبل منا هذه الصلاة بالشاهد وتفسير القرآن مع جميع الحاضرين وصلى الله